हेलो गाइस, जय श्री राम। जैसा कि आपको पता था, मैं न्यू ट्रैक्टर बनाना है। ये रहा हमारा बॉडी ट्रैक्टर। ये हमने ओल्ड ट्रैक्टर से छोटी बनाई है। एक आधा ट्रैक्टर हमारे पास छोटा भी होना ज़रूरी है। आपको हमारे ट्रैक्टर पता ही है, जैसे कि स्वराज है, ये 4x4 है, ये बड़ा है हमारा। जो ये हमारा सबसे बड़ा ट्रैक्टर है। और एक हमारा सोनालिका ट्रैक्टर है, बहुत बड़ा, भी बहुत बड़ा। इसलिए हमने ये न्यू ट्रैक्टर हमने छोटा बनाया। इसकी बॉडी छोटी हो, एक चलाना भी। हमने इसको बनाया था 4x, बट नहीं, हमने छोटे की वजह से इसे 2x ही रखा है। कुछ दिन में ये रेडी हो जाएगा, आपको दिखाएंगे। तब तक के लिए जय श्री राम।